उम्र के पिछले कुछ वर्षों में अपनी विद्रूपता और उधड़ेपन के लिए हंसी को झेलते छिनते जा रहे तस्मों से अपनी छिली पीठ को बांधकर जूते भर तक छिपाते रहे फटापन कि पैर शर्मिंदा ना हो। उनके नएपन में जूतों का अपना होना था जो पैरों को चुभता रहा। जब नए जूते थे तो वो काटते थे। उनके नएपन में जूतों का अपना होना था जो पैरों को चुभता रहा। पैरों ने बार बार कहा तुम काटते हो, और जूते हैरान हुए। फिर पैरों के लिए अपनी देह और आत्मा को खुद घिस लिया। फिर पैरों के लिए उन्होंने अपनी देह और आत्मा को खुद घिस लिया। वे हमेशा घोड़ों की तरह देहरी पर तैयार मिले। वे हमेशा घोड़ों की तरह देहरी पर तैयार मिले, घोड़ों की तरह जो नींद के लिए भी लेटते नहीं। आज बिछे हैं सड़क पर सूखे पत्तों की तरह। आज बिछे हैं सड़क पर सूखे पत्तों की तरह। समय जब भूखे बाज की तरह बहुत नीचे से उड़ रहा हो, तब ये जूते बहुत सी क्रूर संभावनाओं के लिए छोड़ दिए गए हैं।